हेलो फ्रेंड्स, आज हम बैठे हैं एक ऐसा जगह पे जिस पे अगर आप अकेले आइएगा ना तो आपका रूह कांप जाएगा। ऐसा जगह हम ऐसे बैठे हैं। तो यार यहाँ पे बोलते हैं कि मतलब भूत चुड़ैल, एक आदमी मुझे बोला कि भूत चुड़ैल यहाँ पे अकेले रात को बहुत ज़्यादा घूमता है। वहाँ पे मैं दिखा देता हूँ लाइट से, वहाँ पे उस जगह। ठीक है, और ये देखिए इस जगह जो झूठ दिखाई दे रहा है यहाँ पे, देख रहे हैं यहाँ पे उधर जो लाइट दिखाई दे रहा है उधर से बहुत ज़्यादा कुछ ना कुछ भूत प्रेत का आवाज़ हमेशा आते ही रहता है। तो मैं यहाँ पे आया हूँ रात को, लगभग अभी बजा है 11:55 हुआ है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ 11:55 हुआ है और मैं यहाँ पे आया हूँ कि मैं देखना चाहता हूँ कि यहाँ पे कौन सा भूत है। यार मुझे तो यहाँ लगता है, डर लगने लगा है कि यहाँ पे बोलता है लोग। तो चलिए आज मैं आपको पूरा कन्फर्म बता देता हूँ किस जगह मैं हूँ। तो यार हमारे चैनल पर अगर आप लोग आए हैं तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। तो फाइनली यहाँ पे कुछ आवाज़ आ रहा है यार, यहाँ पे अंधेरा दिख रहा है, कुछ आवाज़ है। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। तो यार यहाँ पे बड़ा बड़ा चट्टान है, पत्थर है, यहाँ पे भूत भी कुछ दिखाई देता है। तो मैं देखिए यहाँ पे ऐसा जगह है, यहाँ पे बहुत सारा भूतों का कुछ कुछ नमूना दिखाई देता है। देखिए मैं दिखाता हूँ, देखिए यहाँ पे कहा जाता है कि बहुत साल पहले यहाँ पे, यार वहाँ पे कुछ दिखाई दे रहा है। वहाँ पे चलो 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 मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे ये रात है, बच्चा सबके भी आवाज़ आता है रोने का, बच्चा सबका रोने का आवाज़ आता है। यहाँ पे चट्टान है ना, चट्टान यहाँ पे। यार मुझे तो अकेला डर लगता है कि यहाँ पे कोई है शायद। यार अभी रात का भी अकेला है क्योंकि मैं यहाँ पे अकेला आया हूँ। यहाँ पे बड़े बड़े चट्टान भी हैं। तो फाइनली हम यहाँ पे आए हैं, देख लीजिए यहाँ पे बड़ा बड़ा चट्टान है, देख रहे हैं। देख रहे हैं आप, बहुत बड़ा बड़ा चट्टान है। रात को इन चट्टानों के पीछे अक्सर भूत दिखाई देता है, भूत दिखाई देता है। यहाँ पे अगर आप अकेले आइएगा ना तो डर जाइएगा। हालांकि इस जगह बगल ही में थोड़ा सा लगभग 2 किलोमीटर दूर बगल में गांव है। यहाँ पे दिखाई देता है कुछ न कुछ। यार यहाँ पे इधर कुछ तो कुछ है। यहाँ पे देखो देखो देखो, वहाँ पे भाग रहा है, देखो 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 देखो, वहाँ पे उधर देखिए रोशनी तरफ जा रहा है, उधर उधर वो देखो यार, वहाँ पे कुछ दिखाई दे रहा है। वहाँ देखिए इधर मैं आ रहा हूँ उसी तरफ। यहाँ झूड़ पे देखो, झूड़ पे दिखाई दे रहा है। झूड़ किसी जगह, देखिए इसी जगह कुछ ना कुछ है। तो यार बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। देखिए किसी जगह छिपा है, देखिए। और मुझे तो यहाँ अकेले डर लग रही है। यहाँ तो कुछ ना कुछ आवाज़ दिखाई सुनाई दी इसी जगह। ये देखिए यहाँ पे कुछ तो है यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है। देखिए यहाँ पे देखिए कुछ कुछ ना, वहाँ देखिए नीचे भाग रहा है। देखिए वहाँ भाग रहा है नीचे साइड तरफ। वो देखिए इधर नीचे तरफ के लिए कौन है, कौन है, कौन है? कोई है उस जगह, कोई है, कोई है? देखिए वहाँ पर, यहाँ पर कुछ ना कुछ तो है। यार मुझे भी डर लग रहा है, कहीं बहुत ज़्यादा रात हो गया, अंधेरा रात। तो यार मैं जा रहा हूँ यार, मुझे डर लग रहा है यार। मैं अकेले नहीं रह सकता यार, क्योंकि मैं यहाँ पे काफ़ी दूर है यहाँ से। यार मुझे यहाँ से भागना होगा यार, क्योंकि यहाँ पे कुछ न कुछ है भूत। यार मैं यहाँ से जा रहा हूँ, मुझे यहाँ तो बहुत ज़्यादा डर लग रहा है यार, इसीलिए मैं यहाँ से निकल के जा रहा हूँ। तो दोस्तों देखिए यहाँ एक बहुत बड़ा झुंड है, मतलब झाड़ी उड़ी सब है। तो कौन है, कौन है? तो है गाइस, यार यहाँ पे हम आए हैं। तो यार हमें तो यहाँ डर लग रहा है क्योंकि यहाँ पे 12-1 बज गया यार। तो वीडियो को यार लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पे बहुत ही रात भी अकेले हो, बहुत ज़्यादा हो गया। मैं यहाँ पे अकेले आया हूँ। तो यार वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर कर दीजिए, क्योंकि बहुत अंधेरा हो गया। देखिए
आकाश, चांद ऊपर देखिए, चांद देखिए कैसा दिखाई दे रहा है। देखिए रात को कितनी रात हो गई है, देख लीजिए कितना रात हुआ है, चांद दिखाई दे रहा है। हम आए हैं ऐसे सुनसान जगह पे हैं, जो कि यहाँ बड़ा बड़ा चट्टान भी भरा हुआ है। देख लीजिए, देख लीजिए यहाँ बड़ा बड़ा चट्टान है। यहाँ पे बहुत आगे बहुत बड़ा चट्टान है उधर, तो मैं उधर तक अकेला नहीं जाऊँ क्योंकि मुझे डर लगने लगा है। इसलिए यार वीडियो को यहीं तक अंत करते हैं। तो वीडियो को यार लाइक शेयर जितना ज़्यादा हो सके कीजिएगा।